हेलो, हेमास किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं गुजरात की फेमस खांडवी। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए चाहिए हमें आधा कटोरी बेसन, थोड़ा सा नारियल कद्दूकस किया हुआ 1-2 चम्मच, एक गाजर जिसको हमने धोकर छीलकर कस लिया है, 1-2 चम्मच धनिया, 1 चुटकी हींग, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच नमक, 1 चम्मच चीनी, 1 चम्मच अदरक हरी मिर्च का पेस्ट। अब हम एक बाउल लेंगे, उसमें आधा कटोरी बेसन डालेंगे और 1.5 कप इसमें छाछ डालेंगे जिसको लस्सी भी कहते हैं। अब इसमें अदरक मिर्ची का पेस्ट, चीनी, नमक, हल्दी पाउडर और थोड़ी सी हींग, इन सबको डालकर अच्छे से मिलाएंगे। इसको जब तक मिलाएंगे जब तक इसमें गुठलियाँ ख़त्म नहीं होती हैं। इसमें एक भी गुठली नहीं रहनी चाहिए। हमें इस तरीके से इसका बैटर तैयार करना है, लगातार चलाते हुए। गैस ऑन करेंगे, कढ़ाई में इस बैटर को डालेंगे और मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए इसको गाढ़ा घोल तैयार करेंगे। इसका एक गाढ़ा घोल तैयार कर लेंगे, लगातार चलाते हुए करना है। तब तक ये तैयार हो रहा है, इतने हम 2 प्लेट लेंगे, उनको उल्टा करके उन पे घी या हल्का सा तेल लगाकर फैलाएंगे। अब ये घोल हमारा थोड़ा गाढ़ा होने लगा है, इतने हम थोड़ा सा इसको चेक कर लेते हैं। किसी प्लेट के ऊपर चिकना करके इसको थोड़ा सा फैलाकर देख लेंगे। अगर ये आसानी से उठ रहा है तो ठीक है, नहीं तो 1-2 मिनट और चलाएंगे। अब कटोरी पर हम उल्टा करके पानी लगाएंगे। फिर जो थाली हमने चिकना करके रखी है उसके ऊपर 1-2 चमचे बैटर डालेंगे और गीली कटोरी की सहायता से इसको जितना पतला हो सकता है उतना पतला इसको फैलाएंगे। जितना पतला हो सकता है उतना फैलाते रहेंगे। इसको जितना पतला फैलाएंगे उतना ही अच्छा रहेगा, उतनी ही हमारी पतली खांडवी बनेगी। अब ये घोल हमारा अच्छे से फैल गया है। इसको ठंडा करने के लिए छोड़ देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसकी लंबी पट्टियाँ काटकर तैयार करेंगे। इसी तरह से हम दूसरी प्लेट लेंगे, उस पर इस घोल को कटोरी गीली करके हल्के हाथ से इसको पतला होने तक फैलाएंगे। पतला पतला अच्छे से फैला लेंगे और ठंडा होने के लिए इसको छोड़ देंगे। और जब ये ठंडा हो जाएगा तब लंबी लंबी पट्टी काटेंगे इसकी। अब हमने इसको फैला लिया है, अब ठंडा होने के लिए इसको छोड़ देंगे। हमारा ये ठंडा हो गया है। अब इसकी लंबी लंबी पट्टियाँ हम काट देंगे। पट्टियाँ आप अपने हिसाब से छोटी बड़ी काट सकते हैं। फिर उसके ऊपर जो हमने गाजर घिस के रखी है उसको फैलाएंगे और जो नारियल घिस के रखा है उसको भी डाल देंगे इसके ऊपर। अभी जो पट्टी हमने काटी है इसको हल्के हाथ से रोल बनाते हुए खांडवी तैयार करेंगे। हल्के हाथ से इसको रोल बनाते हुए घुमाते हुए रोल बनाना है। और एक खाली प्लेट लेंगे, उसमें इसको रख लेंगे। इसी तरह से दूसरी पट्टी को रोल बनाते हुए खांडवी तैयार करेंगे। इसी तरीके से हम सारी खांडवी को रोल बनाते हुए तैयार कर लेंगे।
अब दूसरी प्लेट लेंगे, उसके ऊपर भी पट्टियाँ काटेंगे और हल्की सी गाजर जो घिसी हुई रखी थी इसको फैलाएंगे और ताज़ा नारियल जो कद्दूकस करके रखा था इसको हल्का हल्का फैलाएंगे और फिर उसी तरीके से ऊपर से पट्टी पकड़ते हुए हल्के हाथ से रोल करते हुए खांडवी तैयार करेंगे। ये सारी खांडवी बनकर हमारी तैयार हैं। ऊपर से हमने थोड़ा सा नारियल और गाजर घिसी हुई डाल दी है। अब एक तड़का पैन लेंगे, इसको गैस पर रखेंगे, 1 टेबल स्पून इसमें तेल डालेंगे, उसमें 1 चम्मच राई डालेंगे। जब राई हमारी तड़क जाती है अच्छे से अब इसको हम खांडवी के ऊपर अच्छे से फैला देंगे, थोड़ा थोड़ा करके सारी खांडवी के ऊपर ऐसे फैला देंगे और ऊपर से धनिया से इसको सजा देंगे। हमारी खांडवी बनकर तैयार है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और कम तेल में बनती है। बनाइए, खाइए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स कीजिए। थैंक यू।